Hello students, once again welcome back to the YouTube channel Computer World. I hope you all are fine. Today in this video we are going to discuss practice paper 1 for CUET Computer Science exam. And this video consists of the questions from section A and section B1. Section A is compulsory for computer science as well as IT students, and B1 is for computer science students. Section A will have total 15 questions which are compulsory. And section B1 will have total 35 questions, out of which a student has to attempt total 25 questions. So 15 plus 25 out of 50 questions in total, the student has to attempt total 40 questions. So let us start the video without further ado. After watching the video, if you think this video is helpful to you, you can like it, share it and subscribe the channel. And if you think any improvement is needed, you can provide the feedback in the comment section. So let us start the video. The first question is, which of the following is a RDBMS? Python, MySQL, MongoDB, CGI. Students, RDBMS full form is Relational Database Management System. ऐसा database software जिसके अंदर हमारा data tables की form में store रहता है, ठीक है? अब अगर हम यहाँ पे options की बात करें, तो यहाँ पे we are having first option as Python. We know that it is a language, it cannot be RDBMS. Second is MySQL. Yes, MySQL is a relational database management software. And if we talk about the C part, MongoDB, this is also a database software, but it is NoSQL. It means इसमें जो हमारा data होता है, वो tables की form में store नहीं होता, इसीलिए ये RDBMS नहीं कहलाता. ये होता है आपका JSON documents की format में saved, and उसमें जो data होता है, that is in the human readable format. And what is CGI? It is Common Gateway Interface, जिसकी help से web servers database के साथ connect कर पाते हैं. तो question के according आपसे पूछा गया है, इनमें से RDBMS कौन सा है? That is MySQL. Move to the second question. Question number 2 is, which command is used to create a new table in MySQL? अगर आपको एक new table create करनी है MySQL में, तो आप कौन सी command से create करेंगे? Start table, create table, generate table और push table. As you have learned the commands in the SQL PPT or the SQL presentation, according to this, table को create करने के लिए हमारी command होती है students, create table. SQL या किसी भी topic से related practical explanation के लिए, आप description box में दिए हुए links पे जाके particular playlist में उस video को check out कर सकते हैं. All the things are mentioned in the playlist and you can watch that video and you will come to know about the practicals and all the things related to other topics or these topics which are there in this exam. चलिए, तो टेबल को क्रिएट करने के लिए हमारे पास कमांड है क्रिएट टेबल. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, द क्यू इन एसक्यूएल स्टैंड्स फॉर. एसक्यूएल फुल फॉर्म इज स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज. ठीक है, ये हमारी एक लैंग्वेज है जो माई एसक्यूएल डेटाबेस में यूज करते हैं. तो क्यू क्या हुई? क्वेरी. क्वेरी क्वेश्चन, क्वेरीज क्वेश्चंस. सो द आंसर इज क्वेरी, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज. वी मूव टू द फोर्थ क्वेश्चन, ड्रॉप टेबल एम्प्लॉय कमांड विल. द टेबल नेम इज एम्प्लॉय, हमने उसके ऊपर ड्रॉप कमांड लगाई, तो ये कमांड क्या करेगी? इट विल रिमूव द टेबल नेम एम्प्लॉय, इट विल डिलीट द इन्फॉर्मेशन ऑफ एम्प्लॉयज फ्रॉम द टेबल, इट विल डिलीट द डेटा बट कीप द टेबल और टेम्परली डिलीट द टेबल. ड्रॉप और डिलीट दोनों जो कमांड है वो टेबल को डिलीट करने के लिए यूज होती हैं, उनमें एक माइनर सा डिफरेंस होता है. जब आप डिलीट कमांड यूज करते हैं तो टेबल का सिर्फ कंटेंट डिलीट होता है, टेबल का नेम यानी कि उसका स्ट्रक्चर मेमोरी में रह जाता है. लेकिन ड्रॉप कमांड आपके पूरे टेबल को आपके डेटाबेस में से पूरी तरह से डिलीट कर देती है. सो अकॉर्डिंग टू दिस कमांड आवर आंसर विल बी, इट विल रिमूव द टेबल नेम एम्प्लॉय, राइट? और अगर यहाँ पे ड्रॉप टेबल एम्प्लॉय कमांड होता तो आप उसमें बी ऑप्शन देते, इट विल डिलीट द इन्फॉर्मेशन ऑफ एम्प्लॉयज फ्रॉम द टेबल. ठीक है, सो दिस इज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 4. 5 पे चलते हैं. टाइनी टेक्स्ट कैन स्टोर अ स्ट्रिंग ऑफ. टाइनी टेक्स्ट, व्हाट इज दिस? दिस इज अ डेटा टाइप. आपने देखा है MySQL में या SQL में जब भी हम टेबल क्रिएट करते हैं तो उसके फील्ड्स के साथ हमें डेटा टाइप देने होते हैं कि किस तरह का वैल्यू, किस तरह की वैल्यू उस पर्टिकुलर कॉलम में जाएगी. ठीक है, वो इंटीजर हो सकती है, फ्लोट हो सकती है, स्ट्रिंग हो सकती है. तो टाइनी टेक्स्ट जो है उसमें स्ट्रिंग टाइप का डेटा स्टोर होता है, तो उसमें कितने होते हैं आपके, मतलब उसका साइज क्या होता है? तो यहाँ पे देखिए, इफ़ यू सी हियर, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर हम यहाँ आते हैं टाइनी टेक्स्ट पे, दिस इज टाइनी टेक्स्ट. ठीक है, एंड इसमें हमारे पास है 0 to 255, तो मैक्सिमम इज 255 कैरेक्टर्स. ठीक है, सो हेयर वी कैन सी टाइनी टेक्स्ट कैन स्टोर मैक्सिमम ऑफ
कितने कैरेक्टर्स, 255 कैरेक्टर्स। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या बनेगा स्टूडेंट्स, द आंसर विल बी 255 कैरेक्टर्स, राइट, ऑप्शन नंबर डी, राइट। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 6, एन एक्सप्रेशन इन द प्रोग्राम कोड कैन बी टेस्टेड विद। आपके प्रोग्राम में आपने जो भी एक्सप्रेशन लिखा है, कोई भी एक्सप्रेशन हो सकता है, ठीक है, उसे हम किससे टेस्ट करते हैं। एक्सप्रेशन कैन बी जैसे कि कंपैरिजन ऑपरेटर है बीच में, या कोई भी दूसरा ऑपरेटर है, ठीक है, तो उसको हम स्ट्रिंग से चेक करते हैं, एजर्ट से करते हैं, स्टैक ट्री स्वैक से, या एक्सेप्शन से। तो जब भी हमें किसी एक्सप्रेशन को इवेल्युएट करना होता है तो हमारे पास होती है स्टूडेंट्स एजर्ट स्टेटमेंट। एजर्ट में ए स्मॉल आता है। अब इसको आप चेक कर सकते हैं, जो आपकी एक वीडियो है रिलेटेड टू द टॉपिक, फाइल हैंडलिंग में हमारा ये टॉपिक है एक्सेप्शनल हैंडलिंग का। देखिए, एजर्ट स्टेटमेंट इज यूज टू टेस्ट एन एक्सप्रेशन इन द प्रोग्राम। प्रोग्राम में अगर हमें किसी भी एक्सप्रेशन को टेस्ट करना हो तो हम एजर्ट स्टेटमेंट का यूज करते हैं। अगर एक्सप्रेशन का रिजल्ट फॉल्स आता है, यानी कि एक्सप्रेशन को सॉल्व करने पर आंसर फॉल्स आ रहा है, तो एजर्शन एरर एक्सेप्शन, ये वाला जो एक्सेप्शन है एजर्शन एरर एक्सेप्शन, ये रेज होता है। और जो स्टेटमेंट एक्सेप्शन के एजर्ट सॉरी जो स्टेटमेंट एजर्ट स्टेटमेंट के बाद लिखी होती है वो आपकी डिस्प्ले हो जाती है। जैसे कि एजर्ट, यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन आया एंड देन इसके बाद स्टेटमेंट है, अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स है तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी एग्जीक्यूट हो जाएगी, नहीं तो इसके नीचे जो एल्स पार्ट में होगी वो स्टेटमेंट आपकी एग्जीक्यूट हो जाएगी। वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो एक्सप्रेशन इन द प्रोग्राम कोड कैन बी टेस्टेड विद एजर्ट स्टेटमेंट, हियर ए विल कम स्मॉल, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू अवॉइड एब्रप्ट क्रैशिंग ऑफ अ सिस्टम प्रोग्रामर शुड वर्क ऑन। हमारा कोई भी सिस्टम या प्रोग्राम किसी भी एक्सेप्शन की वजह से या एब्रप्ट अबनॉर्मली क्रैश ना हो जाए, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, प्रोग्रामर को क्या करना चाहिए, टेस्टिंग प्रोसीजर्स अप्लाई करने चाहिए, एजर्ट स्टेटमेंट्स डालनी चाहिए, एक्सेप्शन हैंडलिंग करनी चाहिए, ऑल ऑफ दिस। तो हम ये चाहते हैं हमारा प्रोग्राम जो है वो नॉर्मली रन करे। वो कब रन करेगा, जब उसमें कोई एरर या एक्सेप्शन ना आए। तो उसके लिए हमें चेक करना पड़ेगा, चेक करने के लिए हमें टेस्टिंग प्रोसीजर्स को अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, इफ एल्स स्टेटमेंट दे सकते हैं, फिर उसके बाद हम इसके अंदर ट्राई और एक्सेप्ट ब्लॉक दे सकते हैं, ठीक है, और एजर्ट स्टेटमेंट दे सकते हैं एक्सप्रेशन को इवैल्यूएट करने के लिए, और एक्सेप्शन हैंडलिंग भी हम कर सकते हैं, ट्राई और एक्सेप्ट ब्लॉक को ले सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर हुआ ऑल ऑफ दीस, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन डी में कवर हो गए तो हम इसमें देंगे ऑल ऑफ दीस, ठीक है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 8, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू फॉर एजर्ट। एजर्ट के लिए इनमें से कौन से स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। चेक्स फॉर वैलिड इनपुट, यूज्ड फॉर इवैल्यूएशन ऑफ एक्सप्रेशंस, इफ एक्सप्रेशन इज फॉल्स एजर्शन एरर एक्सेप्शन इज रेज्ड, इट इम्पोजेज एन एक्सेप्शन ऑन द कोड। तो अभी हमने एजर्ट स्टेटमेंट के अंदर ही ये पढ़ा था कि सबसे पहले एक्सप्रेशन को टेस्ट करने के लिए होती है, और अगर रिजल्ट फॉल्स है, एक्सप्रेशन का रिजल्ट फॉल्स है, तो एजर्शन एरर एक्सेप्शन जो है वो रेज हो जाता है, और इस एक्सप्रेशन के बाद जो स्टेटमेंट है वो डिस्प्ले हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या है, सबसे पहले वो चेक करता है कि वैलिड इनपुट है या नहीं है, यानी कि एक्सप्रेशन को इवैल्यूएट करता है, सेम चीज़ है। देन इवैल्यूएशन ऑफ एक्सप्रेशन, सेम थिंग, अगर एक्सप्रेशन फॉल्स है तो एजर्शन एरर एक्सेप्शन इज रेज्ड, यस ये भी होता है। इसने पूछा विच इज नॉट ट्रू, तो इट इम्पोजेज एन एक्सेप्शन ऑन द कोड, खुद से एक्सेप्शन लगाता है, नहीं। एजर्ट और रेज जो होते हैं वो यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन होते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे चेक करें तो हमने यहाँ पे पढ़ा था यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन के बारे में, ओके, दिस इज यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन। अगर कोई भी प्रोग्रामर फोर्सफुली किसी एक्सेप्शन को रेज करना चाहता है तो वो रेज और एजर्ट स्टेटमेंट से कर सकता है। तो फोर्सफुली खुद से नहीं होता है, इसमें जो यूजर है वो अलग से एक्सटर्नली करता है। तो इसके अकॉर्डिंग नॉट ट्रू जो होगा दैट विल बी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट इज व्हाट टाइप ऑफ एरर्स आर ऑल्सो नोन एज पार्सिंग एरर्स। कौन से एरर्स को पाइथन में हम पार्सिंग एरर्स भी कहते हैं। लॉजिकल एरर्स, कीबोर्ड इंटरप्ट एरर, सिंटेक्स एरर और रन टाइम एरर। तो पार्सिंग एरर्स हमारे होते हैं स्टूडेंट्स सिंटेक्स एरर्स, जैसे कि हम फंक्शन के ब्रैकेट्स लगाना भूल गए, या हमने इफ या एल्स के बाद कॉलन का साइन नहीं लगाया। तो ऐसे जो भी एरर्स होते हैं वो सिंटेक्स एरर्स होते हैं, जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के रूल्स को वायलेट करते हैं, और हम उन्हें पार्सिंग एरर्स भी कहते हैं, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एक्सेप्शन। डिवाइड बाय 0, मिसिंग कॉलन आफ्टर द फंक्शन बॉडी,
trying to open a file that does not exist or importing a wrong module. So if we talk about this question students, इसमें से कौन सा आपका एक्सेप्शन नहीं है. जब भी हम किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हैं इट गिव्स अ जीरो डिवीजन एरर, दैट्स एन एक्सेप्शन. इनबिल्ट एक्सेप्शंस, फंक्शन की बॉडी के बाद अगर कॉलम मिसिंग है, जैसे कि फंक्शन का नेम लिखा सम करके आपने, डेफ इसके आगे लगाया एंड फंक्शन के पैरेंथेसिस दिए और आपने कॉलन का साइन यहाँ पे नहीं लगाया, सो दैट इज नॉट एन एक्सेप्शन. जो कॉलन का साइन आप यहाँ नहीं लगाएंगे वो एक्सेप्शन नहीं है, दैट विल बी कंसिडर्ड एज एन एरर, नॉर्मल एरर, सिंटेक्स एरर. ट्राइंग टू ओपन अ फाइल दैट डज नॉट एग्जिस्ट, जब हम फाइल हैंडलिंग में टेक्स्ट फाइल के साथ काम करते हैं तो अगर हम ऐसी फाइल को ओपन करने का ट्राई करते हैं जो एग्जिस्ट नहीं करती है, इन दैट केस इट विल शो अस व्हिच एरर, फाइल नॉट फाउंड एरर, व्हिच इज ऑल्सो एन एक्सेप्शन. देन इम्पोर्टिंग अ रॉन्ग मॉड्यूल, अगर आप इम्पोर्ट मैथ की जगह मैथ्स लिख देते हो, जैसे कि मॉड्यूल का नाम क्या है, मैथ है, MATH, लेकिन अगर आप मैथ्स लिख देते हैं तो वहाँ पर क्या आ जाता है आपका, मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर, तो वो भी आपका क्या है, एक्सेप्शन, ठीक है, या मॉड्यूल एरर करके आ जाता है. तो ए सी और डी सारों में हमारा एक्सेप्शन आ सकता है, लेकिन बी ऑप्शन में वी विल नॉट गेट एनी एक्सेप्शन, क्योंकि यहाँ पे हमारा नॉर्मल एक सिंटेक्स एरर आ सकता है. क्वेश्चन नंबर 11, इन पाइथन द फाइल्स कैन नॉट बी ओपन इन डैश. अब हम फाइल्स को किस किस मोड में ओपन कर सकते हैं, रीड में, राइट में और अपेंड में. तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो करेक्ट नहीं है, क्रिएट. हमारे पास क्रिएट नाम का कोई भी मोड पाइथन में नहीं होता है, ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन, रीड लाइंस विल रीड, रीड लाइंस फंक्शन किसका फंक्शन है, टेक्स्ट फाइल का रीडिंग के लिए फंक्शन है. टेक्स्ट फाइल में रीडिंग के लिए हमारे पास तीन फंक्शन होते हैं, रीड, रीड लाइंस और रीड लाइन. तो रीड लाइंस फंक्शन क्या करेगा, इट विल रीड एंटायर फाइल एट अ टाइम, द फर्स्ट लाइन, द नंबर ऑफ लाइंस प्रोवाइडेड और द एंटायर फाइल इफ द नंबर ऑफ वर्ड्स आर नॉट प्रोवाइडेड. तो रीड लाइंस क्या करता है, हमारी पूरी फाइल को रीड कर देता है इन द फॉर्म ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है, तो एंटायर फाइल एट अ टाइम. अगर इसकी जगह पे रीड लाइन होता तो वो एक लाइन को रीड करता, और अगर एक बार यूज किया तो फर्स्ट लाइन को रीड करेगा, और अगर रीड फंक्शन होता तो वो भी हमारी एंटायर फाइल को रीड करता बट स्ट्रिंग की फॉर्म, ठीक है. नाउ क्वेश्चन नंबर 13, विच मैथड इज यूज टू राइट अ लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग टू द फाइल. फाइल में आपको एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग्स राइट करानी है तो आप कौन से मेथड का यूज करेंगे, डंप, राइट, राइट लाइंस, अपेंड. फाइल के अंदर डेटा किस फॉर्म में लिखवाना है, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग्स, तो डंप फंक्शन तो किसका है, बाइनरी फाइल का है, हम बात कर रहे हैं टेक्स्ट फाइल की, राइट, राइट लाइंस और अपेंड. टेक्स्ट फाइल में राइट करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है राइट और एक होता है राइट लाइंस. राइट फंक्शन को हम यूज करते हैं डायरेक्टली स्ट्रिंग फॉर्म में डेटा को इनपुट कराने के लिए, मतलब राइट कराने के लिए, और राइट लाइंस का यूज करते हैं लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग को राइट कराने के लिए, ठीक है, या किसी भी लिस्ट को राइट कराने के लिए. मतलब अगर आप लिस्ट में नंबर्स भी ले रहे हो तो वो कोट्स में होने चाहिए जिससे कि वो लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग बच जाए. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर सी. विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन क्रिएट अ लिंक टू अ फाइल एग्जिस्टिंग ऑन द कंप्यूटर. इनमें से कौन सा फंक्शन हमारे फाइल के साथ एक लिंक को क्रिएट करता है जो हमारे सिस्टम में सेव्ड होती है, हार्ड डिस्क में सेव होती है. ओपन, रीड, राइट, अपेंड. तो रीड, राइट, अपेंड तो फंक्शन हम बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो ओपन है वो क्रिएट करता है, क्योंकि हम क्या लिखते हैं, वी राइट हियर, हम ऐसे लिखते हैं ना, f equals to ओपन, सपोज हमने फाइल का नाम दिया स्टोरी डॉट टीएक्सटी और हमने इसको ओपन कर दिया रीड मोड में. तो ये जो हमारा ओपन फंक्शन है, व्हाट इट इज डूइंग, ये जो हमारा ओपन फंक्शन है ये एग्जैक्टली क्या कर रहा है, ये हमारी फाइल से एक लिंक को क्रिएट कर रहा है, ठीक है. ओपन फंक्शन की हेल्प से फाइल ओपन हो जाएगी फॉर रीडिंग और राइटिंग, विच एवर मोड यू हैव प्रोवाइडेड. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है. नाउ वी मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 15. चलिए नेक्स्ट इज, एफ इक्वल्स टू ओपन माई फाइल डॉट टी एक्स टी आर डॉट रीड लाइन. हमने यहाँ से फाइल को ओपन किया, फाइल नेम इज माई फाइल डॉट txt, रीड मोड में ओपन किया और रीड लाइन फंक्शन इस पर लगाया. तो रीड लाइन फंक्शन बेसिकली व्हाट इट विल डू, रीड लाइन है, अभी हम पढ़ रहे थे रीड, रीड लाइन, रीड लाइंस. तो रीड लाइन फंक्शन क्या करेगा, एक लाइन को रीड करेगा और कौन सी होगी वो, फर्स्ट लाइन. फर्स्ट लाइन, लास्ट लाइन, एंटायर फाइल, डज नथिंग. तो यहाँ पे हो जाएगा रीड्स द फर्स्ट लाइन ऑफ द फाइल. अब अगर बताइए यहाँ पे रीड लाइंस फंक्शन होता तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होता, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है.
और ऑप्शन जो होगा वो इन्हीं में से होगा, एबीसीडी में से। ठीक है, चलिए देखते हैं कि किस किस का ठीक होता है। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है डैश इज यूज टू अपडेट एन एग्जिस्टिंग डेटा विद इन अ टेबल। डैश इज यूज टू अपडेट एन एग्जिस्टिंग डेटा विद इन अ टेबल। टेबल के अंदर डेटा में चेंजेस करने के लिए, अपडेट करने के लिए हम कौन सी कमांड का यूज करेंगे? इंसर्ट, अपडेट, डिलीट एंड लॉक। इंसर्ट तो रोज को इंसर्ट करने के लिए, अपडेट होता है जिसकी हेल्प से हम टेबल में डेटा में चेंजेस कर सकते हैं। डिलीट हम सिंगल, मल्टीपल या फिर पूरे टेबल को डिलीट करने के लिए यूज करते हैं, और लॉक कोई कमांड नहीं होती। तो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर 16 से हमारा सेक्शन B1 स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, अभी जो हमने 1 to 15 क्वेश्चंस किए वो कंपलसरी क्वेश्चंस हैं, जो कि कंप्यूटर साइंस और आईपी के स्टूडेंट सभी को करने हैं। 16 से लेके जो आपके 50 तक क्वेश्चंस हैं वो कंप्यूटर साइंस वाले स्टूडेंट्स अटेम्प्ट करेंगे। ये टोटल 35 क्वेश्चंस हैं जिसमें से आप अटेम्प्ट करेंगे कोई 25 क्वेश्चंस। ठीक है, तो हम सेक्शन ए डिस्कस कर चुके हैं, अब हमारा है B1 सेक्शन। तो 16 क्वेश्चन का आंसर है अपडेट कमांड। मूव करते हैं 17th क्वेश्चन पे। DML स्टैंड्स फॉर, DML एक लैंग्वेज है, SQL की कैटेगराइजेशन है। SQL की कमांड्स को हम चार पार्ट में कैटेगराइज करते हैं, DDL, DML, DCL एंड TCL। तो DML की फुल फॉर्म क्या है? डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, डेटा मैनिपुलेट लैंग्वेज, डेटा मैनिपुलेटिंग लैंग्वेज और डेटा मैनिपुलेटेड लैंग्वेज। अब देखने में ये बहुत सिमिलर सी लग रही है, तो आपको इसकी एग्जैक्ट पता होनी चाहिए, विच इज़ वेरी इजी, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। So according to the question, the correct answer is option number A. ठीक है, now the next question is alter command is used for dash, alter the table, database, row or column. Students, जो हमारी alter command है that is a DDL command. DDL में हमारी कौन कौन सी command आती है? Create, alter, drop. ठीक है, तो जो DDL commands होती हैं वो table के structure के ऊपर काम करती हैं। इस कमांड की हेल्प से आप टेबल में कॉलम ऐड कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, किसी भी कॉलम के डेटा टाइप को हम चेंज कर सकते हैं या फिर किसी एग्जिस्टिंग कॉलम के नेम को हम चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो एक तरह से क्या कर रही है? टेबल के स्ट्रक्चर पे चेंजेस कर रही है, तो वी कैन से इट ऑल्टर्स द टेबल। सो द करेक्ट आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 18 विल बी ऑप्शन नंबर ए, ऑल्टर्स द टेबल। ओके, इंसर्ट कमांड इज यूज टू, इंसर्ट कमांड जो हम एसक्यूएल में यूज करते हैं वो किस चीज़ के लिए यूज करी जाती है? इंसर्ट द डेटा, क्रिएट द डेटा, पुश द डेटा और नन ऑफ दिस। ऑफ कोर्स इंसर्शन करनी है तो डेटा को इंसर्ट करेंगे, तो टू इंसर्ट द डेटा। मेरे पास जो भी टेबल है अगर आप उसमें कोई रो इंसर्ट करना चाहते हैं तो इंसर्ट कमांड यूज होगी, और कभी भी आपको कोई कॉलम इंसर्ट करना है तो वी विल यूज ऑल्टर कमांड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अ डेटाबेस कैन नॉट, डेटाबेस क्या नहीं कर सकता? क्रिएट डेटा, मैनेज डेटा, अपडेट डेटा और लीक डेटा। डेटाबेस में हम डेटा को क्रिएट कर सकते हैं, उसे मैनेज भी कर सकते हैं, अपडेट भी कर सकते हैं, चेंजेस भी कर सकते हैं, बट डेटाबेस कभी भी डेटा को लीक नहीं करेगा क्योंकि उसमें सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर 21, विच ऑफ दीज इज नॉट अ DBMS? इनमें से कौन सा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम या डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर नहीं है? MySQL, जावा, ओरेकल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। अब डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के अंदर डेटा किस फॉर्म में होता है? टेबल्स की फॉर्म में। तो MySQL आपने पढ़ा है, ये DBMS है। जावा एक लैंग्वेज है, और ओरेकल में भी आप DBMS बना सकते हैं, और ओरेकल एक DBMS है, और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, इसके अंदर हम फॉर्म्स, रिपोर्ट्स, क्वेरीज, टेबल कुछ भी बना सकते हैं, तो इट इज़ ऑल्सो DBMS। बट जो नहीं है वो है हमारा जावा। ठीक है, जावा इज अ लैंग्वेज। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 22, अ डेटाबेस डैश सर्टेन डिटेल्स अबाउट हाउ डेटा इज एक्चुअली स्टोर्ड एंड मेंटेन। डेटाबेस अपने डेटा के कुछ डिटेल्स को क्या करके रखता है कि किस तरह से डेटा स्टोर एंड मेंटेन किया गया? शोज, डिस्प्लेज, हाइड्स या इग्नोर्स। डेटाबेस डेटा को सेंट्रलाइज लोकेशन पर सेव कर देता है, तो कोई भी बिना परमिशन के उसको एक्सेस नहीं कर सकता। तो इस तरह से वो क्या करता है, किस तरह से डेटा स्टोर या मेंटेन किया गया है उसके कुछ डिटेल्स को वो हाइड करके रखता है। ठीक है, ना वो शो करता है, ना वो डिस्प्ले करता है, ना वो इग्नोर करता है, बट वो हाइड करता है। राइट, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेलेक्ट राउंड 76.987, 2। अब हमने यहाँ पे राउंड फंक्शन लगाया है, ठीक है, एंड वी आर हैविंग अ नंबर हियर 76.987, 2। हियर आर विल कम स्मॉल, कॉमा 2 का मतलब डेसिमल के बाद हमें दो डिजिट्स चाहिए। तो अभी हमारे पास कितने हैं? तीन डिजिट्स हैं, हमें दो चाहिए। तो दो चाहिए तो हमें चेक करना पड़ेगा कि आगे जो नंबर है वो 5 या 5 से ज़्यादा है
तो उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, उससे पीछे वाले नंबर को एक इंक्रीज करना पड़ेगा। तो 8 के प्लेस पे 9 बन गया और इसके प्लेस पे 0 हो जाता है, लेकिन हमें सिर्फ 2 डेसिमल प्लेसेस तक चाहिए तो हम इस 0 को भी नहीं लेंगे। हमारा आंसर हो जाएगा 76.99। सो द करेक्ट आंसर विल बी ऑप्शन नंबर बी, 76.99, राइट। Now, next question is, you are trying to open a file that does not exist on the system in the read mode. What will happen? आप एक ऐसी फाइल को ओपन करने का ट्राई कर रहे हैं रीड मोड में जो आपके सिस्टम में एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो क्या होगा? न्यू फाइल विल बी क्रिएटेड, फाइल नॉट फाउंड एरर विल बी जनरेटेड, प्रोग्राम विल स्टॉप एग्जीक्यूटिंग और नन ऑफ दीज। तो आपने टेक्स्ट फाइल के क्वेश्चंस में देखा है कि जब भी हम कोई ऐसी फाइल रीड करने का ट्राई करते हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो वहीं पर हमारे पास एक एरर आ जाता है, फाइल नॉट फाउंड एरर। So this error will be generated. ठीक है, next, you can open binary file for reading only using dash mode. अगर आपको binary file में सिर्फ reading करनी है तो उसे आपको उस mode में open करेंगे, R, R plus, R W, R B. तो उसे हम open करेंगे R B mode में, क्योंकि binary file में हमारे पास कौन कौन से mode होते हैं, R B for reading only, W B for writing only, A B for appending only, B stands for binary here. और अगर आप इनके साथ प्लस लगा देते हैं तो ये रीडिंग एंड राइटिंग या राइटिंग एंड रीडिंग दोनों के लिए आपका हो जाता है। तो सिर्फ रीडिंग के लिए हमारे पास है आर बी मोड। ठीक है, यू कैन पास डैश पैरामीटर्स इन ओपन मेथड। जो ओपन फंक्शन होता है उसमें आप कितने पैरामीटर्स को पास कर सकते हैं? ओपन फंक्शन में हमारे पास दो चीज़ें आती हैं, एक तो हमारे फाइल का नाम आता है इन द कोट्स, एंड एक हमारा यहाँ पे आता है द मोड, दैट इज द रीड राइट और द अपेंड मोड। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे बात करें टेक्स्ट फाइल और बाइनरी फाइल के अकॉर्डिंग, तो हम यहाँ पे दो पैरामीटर्स को पास कर सकते हैं। ठीक है, सो द आंसर विल बी 2। क्वेश्चन नंबर 27, द पिकल मॉड्यूल कंसिस्ट ऑफ डैश एंड डैश मैथड। पिकल मॉड्यूल में कौन कौन से मैथड्स आते हैं? डंप लोड, फ्लश लोड, गेट सेट, ऑल ऑफ दिस। पिकल मॉड्यूल किससे रिलेटेड है? बाइनरी फाइल से। जब भी हम अपने लिस्ट टपल या डिक्शनरी को एक सिंपल बाइट्स के फॉर्म में चेंज करना चाहते हैं तो उस केस में उस प्रोसेस को बोला जाता है पिकलिंग, जिसके लिए पिकल मॉड्यूल को हम यूज़ करते हैं। तो बाइनरी फाइल में राइट कराने के लिए वी आर हैविंग द डंप फंक्शन, और रीड कराने के लिए हमारे पास एक फंक्शन है विच इज़ द लोड फंक्शन। तो दो फंक्शन इसमें हम यूज़ करते हैं, डंप एंड लोड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ फाइल हैंडल इज अ डैश। फाइल ऑब्जेक्ट, फाइल कर्सर, फाइल रिकवर, नन ऑफ दीज। फाइल हैंडल को हम फाइल ऑब्जेक्ट भी कहते हैं। ये हमारी फाइल को, सिस्टम की जो फाइल होती है उसको लिंक करने के लिए यूज होता है। ठीक है, नाउ द नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 29, कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स, नंबर्स एंड अदर सिंबल्स दैट रिप्रेजेंट वैल्यूज ऑफ सम सिचुएशंस और वेरिएबल्स। कैरेक्टर्स, नंबर, सिंबल, जो किसी भी वेरिएबल या सिचुएशन के बारे में बताते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? स्ट्रिंग, वेरिएबल, डेटा या इंटीजर, दैट इज नोन एज डेटा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज राइटिंग डेटा इन टू द बाइनरी फाइल इज नोन एज। बाइनरी फाइल में जब हम डेटा को राइट करते हैं, लिखते हैं, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? दैट इज नोन एज पिकलिंग, दैट इज नोन एज पिकलिंग। ठीक है, थर्टी वन क्वेश्चन, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स, बिजनेस रिपोर्ट, सोशल मीडिया मैसेजेस आर एग्जाम्पल्स ऑफ डैश। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स जैसे आप देखते हैं जो हम नोटपैड में बनाते हैं, बिजनेस रिपोर्ट्स या सोशल मीडिया मैसेजेस, ये किस टाइप के डेटा के एग्जांपल हैं? इररेलेवेंट डेटा, स्ट्रक्चर्ड डेटा, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा और कॉर्पोरेट डेटा। दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ अनस्ट्रक्चर्ड डेटा। ठीक है, मतलब कि जिसमें कोई ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म ना हो, स्ट्रक्चर्ड फॉर्म ना हो। जैसे कि टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स में कहीं पर भी टेक्स्ट हो सकता है, कितनी भी लाइन्स हो सकती हैं, किसी में 10 हो सकती हैं, किसी में 20 हो सकती हैं। बिजनेस रिपोर्ट्स में भी कितनी भी लाइन्स हो सकती हैं, कितनी भी पिक्चर्स हो सकती हैं। Same is the case with the social media messages. Next, which of the following is not a metadata for email? Metadata means data about the data. तो email के बारे में इनमें से कौन सा metadata नहीं है? Subject is related to email, recipient is related to email, attachment is related to email, reply button उसमें होता है, लेकिन generally हम इनका use करते हैं, subject, recipient और attachment का। तो button को we cannot consider a metadata for the email. So the correct answer is option number D. Next is, in an email, the subject, recipient, main body and attachment are all examples of dash. Structured data, unstructured data, metadata or no data.
ईमेल के अंदर सब्जेक्ट रेसिपिएंट मेन बॉडी अटैचमेंट ये सारे किसके एग्जांपल्स हैं. दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ मेटा डेटा. इसके बारे में है ईमेल ऑलरेडी एक डेटा है उसके बारे में जो डेटा बताया जा रहा है दैट इज मेटा डेटा. नेक्स्ट वी हैव इज क्वेश्चन नंबर 34. मेटा डेटा इज डेटा अबाउट डेटा डेटा विदाउट डेटा नेस्टेड डेटा और स्ट्रक्चर्ड डेटा. तो अंडरस्टैंडिंग डेटा यूनिट में हमने पढ़ा है कि मेटा डेटा क्या होता है डेटा अबाउट द डेटा जैसे कि डेटा के बारे में डेटा होगा जैसे कि ईमेल है वो एक डेटा है ठीक है उसके बारे में और डेटा है जैसे कि उसमें सब्जेक्ट है रेसिपिएंट है बॉडी है तो वो क्या है उसका मेटा डेटा है. तो व्हाट इज मेटा डेटा डेटा अबाउट द डेटा राइट. नेक्स्ट इज स्ट्रक्चर्ड डेटा इज नॉट स्टोर्ड इन. स्ट्रक्चर्ड डेटा को हम किसमें स्टोर नहीं कर सकते CSV, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू की फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं एक्सेल MySQL सब में स्टोर कर सकते हैं. तो इसका आंसर होगा नन ऑफ दीस. नेक्स्ट क्वेश्चन इज मैथड यूज टू रिमूव एन एलिमेंट फ्रॉम द स्टैक. स्टैक हमारे लीफो प्रिंसिपल पे काम करती है लास्ट इन फर्स्ट आउट. ये एक डेटा स्ट्रक्चर है इसमें एलिमेंट को इंसर्ट कराना हो तो पुश फंक्शन और रिमूव कराना हो तो पॉप फंक्शन वी यूज. ठीक है. नाउ द नेक्स्ट इज इन डेटा कलेक्शन वी शुड नॉट यूज कंप्यूटर टू. जब हम डेटा को कलेक्ट करते हैं तो कंप्यूटर का यूज इनमें से किसके लिए नहीं किया जाना चाहिए. एड डेटा मॉडिफाई डेटा स्टील डेटा और डिलीट डेटा. तो वेरी इजी क्वेश्चन. हम डेटा को ऐड कर सकते हैं उसकी हेल्प से मॉडिफाई कर सकते हैं डिलीट भी कर सकते हैं बट वी शुड नॉट यूज इट टू स्टील द डेटा राइट. क्वेश्चन नंबर 38. व्हाट इज नॉट एन एग्जांपल ऑफ डेटा. इनमें से क्या आपका डेटा का एग्जांपल नहीं है. नेम इज जेंडर दिस इज डेटा. ट्रांजेक्शन डेटा जनरेटेड थ्रू बैंकिंग ये भी डेटा है. डॉक्यूमेंट्स एंड वेब पेज ये भी हमारे डेटा है. तो नन ऑफ दीज आ जाएगा हमारा आंसर. ठीक है. नेक्स्ट इन डैश नेटवर्क टॉपोलॉजी ईच नोड इज कनेक्टेड टू टू अदर डिवाइसेस. कौन सी टॉपोलॉजी में हर नोड यानी कि जो भी कंप्यूटर्स नेटवर्क से कनेक्टेड है वो दो और डिवाइसेस से कनेक्टेड रहता है. मैश रिंग बस स्टार. तो मैश में तो क्या होता है सपोज मेरे पास यहाँ पे चार कंप्यूटर है ठीक है तो ये सारे आपस में कनेक्टेड रहेंगे और हर एक एक सिस्टम हर एक से कनेक्टेड रहेगा. जैसे इससे भी है ये इससे भी है ये इससे भी हो जाएगा ठीक है ना इससे और इससे तो है ही. सिमिलरली ये इससे और इससे है और ये इससे भी हो जाएगा ये इससे और इससे और इससे भी हो जाएगा. तो मैश टॉपोलॉजी मतलब एक मैश क्रिएट हो गया जाल क्रिएट हो गया. रिंग टॉपोलॉजी का मतलब इस तरह से जैसे कि ये एक नोड है ये एक नोड है ये एक नोड है ये एक नोड है तो रिंग की शेप में आपस में कनेक्टेड है सर्कुलर शेप. तो जो भी एक नोड है वो बाकी दो नोड से कनेक्टेड है. जैसे कि ये फर्स्ट नोड है तो ये सेकंड से और फोर्थ से कनेक्टेड है ठीक है. अगर मैं सेकंड की बात करूं तो वो फर्स्ट और थर्ड से कनेक्टेड है. अगर मैं फोर्थ की बात करूं तो फर्स्ट और थर्ड से कनेक्टेड है ठीक है. तो इस तरह से हुआ हमारा. तो दिस इज अबाउट द रिंग टॉपोलॉजी. बस टॉपोलॉजी में स्ट्रेट होता है. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि हर नोड दो दूसरे अदर डिवाइस से कनेक्टेड है तो आंसर होगा आपका रिंग टॉपोलॉजी. स्टार में स्टार की फॉर्म में कनेक्शन होता है. जैसे कि मान लीजिए ये हमारे पास नोड्स हैं तो सेंट्रल जो नोड होती है उससे सबका कनेक्शन होता है 1, 2, 3 and 4 ठीक है. अंडरस्टूड. नाउ वी मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 40. केबल टीवी नेटवर्क और केबल बेस्ड ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विसेज ये किस चीज का एग्जांपल है. अब केबल टीवी सर्विसेज कहाँ होती है एक सिटी के अंदर और सिटी के अंदर हमारा कौन सा नेटवर्क होता है दैट इज मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क. लैंड तो होता है एक बिल्डिंग में या इंस्टीट्यूशन में. मैन हो गया मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क जो आपका सिटी में हो ठीक है. और अगर सिटी को सिटी से कनेक्ट करना है तो वहाँ वैन यूज होगा. इसका आंसर होगा आपका मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क. क्वेश्चन नंबर 41. डिस्प्ले द कार नेम अलॉन्ग विद द चार्जेस राउंडेड ऑफ टू वन डिजिट आफ्टर द डेसिमल प्लेसेस. अब ये फाइव क्वेश्चन आपके MySQL पे बेस्ड हैं. इसमें आपके सामने देखिए ये टेबल दी गई है. ये टेबल का नाम है कार मार्केट. इसके कुछ एट्रीब्यूट्स हैं मीन्स कॉलम्स हैं कार कोड कार नेम कंपनी कलर कोस्ट एंड डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ठीक है. आपको इसके क्वेश्चंस को आंसर करना है. फर्स्ट क्वेश्चन है डिस्प्ले द कार नेम अलॉन्ग विद द चार्जेस. कार नेम कहाँ है कार नेम कॉलम है. चार्जेस कहाँ पे हैं कोस्ट में है ठीक है. तो हमें दो कॉलम चाहिए. टेबल का नाम क्या है कार मार्केट. राउंडेड ऑफ टू वन डिजिट आफ्टर द डेसिमल प्लेस. तो डिस्प्ले कराने के लिए सेलेक्ट कार नेम और क्या
क्या चाहिए हमें? चार्जेस। चार्जेस किस में? कॉस्ट में। इसको राउंड ऑफ करना है तो उसके ऊपर हमें कौन सा फंक्शन लगाना पड़ेगा? राउंड फंक्शन। तो कार नेम और राउंड फंक्शन सभी कमांड्स में है, लेकिन राउंड फंक्शन को लिखने का जो तरीका है वो कैसा होता है? राउंड, फिर हमने ब्रैकेट में कॉलम का नाम दिया एट्रीब्यूट का, दैट इज कॉस्ट कॉमा वन। जितने भी डिजिट्स तक आपको राउंड ऑफ करना है कोमा करके आप उसको लिखेंगे, वन है तो वन, टू है तो टू, लाइक दिस। हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट इज डिस्प्ले द कार नेम, कलर एंड पोजिशन ऑफ द कैरेक्टर ई इन द कलर ऑफ ऑल द कार्स। डिस्प्ले मतलब इस स्टेटमेंट, सेलेक्ट स्टेटमेंट, और हमें क्या क्या चाहिए? कार नेम चाहिए, कलर चाहिए, पोजिशन चाहिए। कार नेम वाला कौन सा कॉलम है? कार नेम। कलर वाला कलर, और पोजीशन किसकी चाहिए? ई कैरेक्टर की इन द कलर। कलर में ई की पोजीशन क्या क्या है? अब देखिए, ई की पोजीशन फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन होता है, जो स्केलर फंक्शन है हमारे पास, दैट इज इन स्ट्रिंग फंक्शन, इन str उसको करके लिखते हैं। ठीक है, क्या क्या चाहिए? कार नेम और कलर। तो सारी जो क्वेरीज लिखी हुई है उसमें कार नेम और कलर सब में है। ठीक है, लेकिन जो पोजीशन फाइंड आउट करनी है उसके लिए हमें एक फंक्शन लगाना पड़ेगा इन स्ट्रिंग। कौन से कॉलम पे लगाना पड़ेगा? कलर कॉलम पे। किसकी पोजीशन फाइंड आउट करनी है? ई की। फ्रॉम कार मार्केट, द नेम ऑफ द टेबल इज कार मार्केट, सो दिस विल बी द करेक्ट आंसर। यहाँ पे लिखा हुआ है कलर लाइक परसेंटेज ई। एक्चुअली हमें पोजीशन फाइंड आउट करनी है, तो परसेंटेज ई तो ये कहेगा कि जहाँ पे आपका जो कलर है वो ई पे एंड हो रहा है। ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट को देखें तो ई बीच में आ रहा है, आगे पीछे कुछ भी हो सकता है। ठीक है, और यहाँ पे लिखा है इसको काउंट करो वन पोजीशन से। ठीक है, फ्रॉम कार मार्केट। तो अकॉर्डिंगली हमारा जो आंसर बनता है दैट इज ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 43। डिस्प्ले द कार नेम एंड द नेम ऑफ द कंपनी इन द लोअर केस ऑफ ऑल कार्स हुज ईयर ऑफ डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इज 2020। क्या चाहिए? कार नेम एंड नेम ऑफ कंपनी। कार नेम, कार नेम कॉलम में है, कंपनी का नेम कंपनी कॉलम में है। किस में चाहिए? लोअर केस में चाहिए। लोअर केस मीन्स जो भी नाम है वो स्मॉल लेटर्स में हो, तो उसके लिए हमारे पास फंक्शन होता है एल केस या फिर लोअर फंक्शन। और कंडीशन है ईयर जो है वो 2020 हो, तो कंडीशन के लिए हम क्या कहेंगे? वेयर क्लॉज लगाएंगे। सो हेयर वी हैव सेलेक्ट कार नेम कॉमा एल केस कंपनी फ्रॉम कार मार्केट वेयर ईयर डीएम इज 2020। सेलेक्ट कार नेम कॉमा एल केस कंपनी, कंपनी का जो कॉलम का नाम है वो कंपनी में है, और इससे पहले हमारे पास क्या आ गया? एल केस। फ्रॉम कार मार्केट, कार मार्केट हमारे टेबल का नाम है। वेयर, कंडीशन के लिए हम क्या लगाएंगे? वेयर ईयर। कॉलम का नाम क्या है हमारा? सॉरी, जो हमारे कॉलम का नाम है दैट इज डी ओ एम। सो यहाँ हम कहेंगे वेयर ईयर ब्रैकेट डी ओ एम इक्वल्स टू 2020। ठीक है, तो ईयर जो है वो हमारा फंक्शन होता है। जो आपने डेट एंड टाइम के फंक्शंस पढ़े हैं उसमें ईयर फंक्शन होता है। तो डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग में हमारी जो डेट है उसमें से हम क्या निकाल लेंगे? हम निकाल लेंगे इसमें से जो हमारा आगे का ईयर है। अगर वो 2020 के इक्वल है तो हमारी क्वेरी मैच हो जाएगी। सो इसके अकॉर्डिंग हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब यहाँ पे लाइक लगाया हुआ है तो लाइक हम नहीं लगाएंगे इसमें, क्योंकि लाइक जो है वो पर्टिकुलर इसे मैच करेगा। 2020 के बाद कुछ भी हो सकता है। ठीक है, सो दिस इज द करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे। क्वेश्चन नंबर 44 इज डिस्प्ले द नंबर ऑफ कार्स मैन्युफैक्चर्ड ईच ईयर। डिस्प्ले मींस सेलेक्ट स्टेटमेंट। नंबर ऑफ कार्स, कभी भी किसी भी चीज को हमें काउंट करना हो, सो इन माई एसक्यूएल वी हैव अ फंक्शन एग्रीगेट फंक्शन विच इज द काउंट स्टार फंक्शन। मैन्युफैक्चर्ड ईच ईयर यानी कि हमें हर ईयर के अकॉर्डिंग बताना है कि हर एक पर्टिकुलर ईयर में कितनी कार्स मैन्युफैक्चर की गई। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है 2019, तो 2019 वाला हमारे पास एक ही है। देन 2020 वाले दो हैं, 2018 और 17 वाला एक एक है, और 16 वाले दो हैं। तो इस तरह से हमें ईयर के अकॉर्डिंग बताना है, तो पहले तो हमें डेट में से ईयर निकालना पड़ेगा। तो उसके लिए हम कौन से फंक्शन को यूज़ करेंगे? ईयर फंक्शन। ठीक है, और ईयर के अकॉर्डिंग हमें नंबर ऑफ कार्स निकालनी है, तो इसके लिए जब भी हमें किसी पर्टिकुलर किसी भी कॉलम के वाइज निकालनी हो तो हमारे पास जो क्लॉज होता है दैट इज अ ग्रुप बाय क्लॉज। तो डिस्प्ले के लिए सेलेक्ट नंबर ऑफ कार्स मींस काउंट स्टार, फिर चाहिए हमें डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग में से ईयर। तो हम क्या कहेंगे? सेलेक्ट काउंट स्टार ईयर डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग फ्रॉम कार मार्केट
वेयर दिस इज इक्वल टू डिस्टिंक्ट, ये नहीं हो सकता. ग्रुप बाय ईयर डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, दिस इज फाइन. काउंट स्टार मीन्स नंबर ऑफ कार्स अकॉर्डिंग टू द ईयर. टेबल इज कार मार्केट. क्लासिफाई कर दिया, ग्रुपिंग कर दी किसके अकॉर्डिंग, ईयर के अकॉर्डिंग. फ्रॉम द टेबल डेट ऑफ, फ्रॉम द कॉलम डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग. ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हमें इसकी ग्रुपिंग करनी है. ठीक है, तो दिस इज हाउ वी हैव टू डू दिस क्वेश्चन. नाउ वी हैव क्वेश्चन नंबर 45. व्हाट इज द डिग्री एंड कार्डिनलिटी ऑफ द टेबल कार मार्केट. हमें इस टेबल की डिग्री और कार्डिनलिटी बतानी है. तो डिग्री और कार्डिनलिटी मतलब, डिग्री मीन्स टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स इन द टेबल, दैट इज एट्रीब्यूट्स, एंड कार्डिनलिटी मीन्स टोटल नंबर ऑफ रोज इन द टेबल. तो पहले हम कॉलम्स काउंट करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6. तो यहाँ हमारे पास टोटल डिग्री कितनी हो गई स्टूडेंट, 6 हो गई. और कार्डिनलिटी कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 रोज हैं, तो 7 इज द कार्डिनलिटी एंड डिग्री इज 6. तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन करेक्ट है, दैट इज ऑप्शन नंबर सी. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 46. सेलेक्ट लेफ्ट राइट कॉमा 2. लेफ्ट फंक्शन हमने लगाया है किसके ऊपर, राइट स्ट्रिंग के ऊपर. ये स्ट्रिंग के फंक्शन हैं. कॉमा 2 मीन्स हमें इस स्ट्रिंग में से दो कैरेक्टर्स देखने हैं लेफ्ट से. कौन कौन से हैं, आर एंड आई. तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, आर आई. नेक्स्ट इज सेलेक्ट मिड कंप्यूटर कॉमा 2, 4. तो कंप्यूटर जो है हमारी स्ट्रिंग है, 2 जो है वो हमारी पोजीशन है, दैट इज 1, 2. ओ है हमारी यहाँ पे, तो यहाँ से हमें चार कैरेक्टर्स काउंट करने, ओ एम पी यू. सो आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी. क्वेश्चन नंबर 48. सेलेक्ट डे ऑफ ईयर 2015 to 10. नाउ इन दिस डेट, 2015 ईयर है, 2 इज द मंथ एंड 10 इज द डेट. अब डे ऑफ ईयर हमें क्या देगा, ईयर का कौन सा डे है. अब वन ईयर में होते हैं हमारे पास 365 या फिर 366 डेज. इसमें से ये कौन सा नंबर ऑफ डे बन रहा है, जैसे कि फर्स्ट जनवरी है वो डे होगा 1, सेकेंड जनवरी है वो डे होगा 2. तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास डेट है 10 फरवरी 2015. तो 31 डेज तो हो गए आपके जनवरी के और 10 डेज हो गए आपके फरवरी के. तो 31 प्लस 10 हमारा कितना हो गया, इट विल गिव यू द आंसर एज 41. सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी 41. ये हमारा डेट एंड टाइम फंक्शंस के अंदर आता है. ठीक है, ये MySQL के हमारे फंक्शंस है. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द नेक्स्ट है सेलेक्ट राउंड 2, 3, 4, 5, 6.1, 2, 3, 4, -2. तो एग्जैक्टली ये क्या करेगा, राउंड फंक्शन हमने लगाया इस नंबर के ऊपर. ठीक है, हम किसी भी नंबर को राउंड ऑफ करते हैं, जैसे मैथ्स में राउंड ऑफ करते हैं, लेकिन कोमा करके अगर कोई भी पॉजिटिव वैल्यू दी हुई है, इसका मतलब डेसिमल के बाद वहां पे उतने डिजिट्स आने चाहिए. जैसे कोमा 1 है तो 1 आना चाहिए, 2 है तो 2 आना चाहिए. अब -1 और -2 में हम कैसे करते हैं, इसकी पर्टिकुलर वीडियो बनी हुई है, आप उसमें चेक कर सकते हो. बट -1 का मतलब है कि हमें उसे टेंस प्लेस पे राउंड ऑफ करना है, और -2 का मतलब है हमें उसे हंड्रेड प्लेस पे राउंड ऑफ करना है. तो अगर मैं यहाँ पे -2 ले रही हूँ, तो दिस इज माई वंस प्लेस, दिस इज माई टेंस प्लेस एंड दिस इज माई हंड्रेड प्लेस. तो इसके अकॉर्डिंग मुझे इसको राउंड ऑफ करना है. ठीक है, तो यहाँ पे हंड्रेड प्लेस के अकॉर्डिंग करना है, तो व्हाट आई विल डू, आई विल सी हियर कि ये जो मेरा 5 है, यानी कि जो 100 के अकॉर्डिंग राउंड ऑफ करना है, तो टेंस प्लेस को चेक करेंगे. अब कोई भी नंबर अगर मेरा टेंस प्लेस पे 5 या 5 से ज़्यादा हो, तो वो 0 हो जाएगा, उससे आगे वाला भी 0 हो जाएगा, और हंड्रेड प्लेस पे जो है वो एक बढ़ जाएगा, एंड 2, 3 विल रिमेन एज इट इज. ठीक है, सो माई आंसर विल बी 2, 3, 5, 0. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 50. सेलेक्ट लेंथ ट्रिम एबीसी पब्लिक स्कूल. अब एबीसी पब्लिक स्कूल इज अ स्ट्रिंग, इसके ऊपर दो फंक्शंस लगे हुए हैं, पहले ट्रिम फंक्शन और उसके ऊपर लेंथ फंक्शन. और आप देखिए एबीसी पब्लिक स्कूल में वर्ड्स के बीच में स्पेसेस है, और एबीसी से पहले एक कैरेक्टर का स्पेस है. तो ट्रिम फंक्शन क्या करता है, लेफ्ट और राइट साइड से जो भी स्ट्रिंग से पहले या बाद में स्पेसेस होते हैं उन्हें रिमूव करता है, बट जो बीच के स्पेसेस होते हैं वो एज इट इज रहते हैं. तो पहले ट्रिम फंक्शन लगाएंगे तो ये जो स्पेस है ये हट जाएगा, दिस इज रिमूव्ड, एंड बाकी जो हमारी स्ट्रिंग है वो एज इट इज रहेगी. अब इसके ऊपर लगा लेंथ फंक्शन, तो ये काउंट करेगा कि हमारी स्ट्रिंग में कितने कैरेक्टर्स हैं और कितने स्पेसेस हैं. ए बी सी हैज 3 कैरेक्टर्स, पब्लिक हैज 6 कैरेक्टर्स, स्कूल हैज 6 कैरेक्टर्स, और दोनों वर्ड्स के बीच में एक एक कैरेक्टर का स्पेस है. तो आर टोटल विल बी 3 + 1 + 6 + 1 + 6. 3 + 1 is 4, 4 + 6 is 10, 10 + 1 is 11, and 11 + 6 is 17. So the answer here will be 70.
So this is how we have done all the 50 questions of section A as well as B1. I hope students this is clear to all of you. In case still any doubt is there, you can ask me in the comment section. And if you find this video helpful, you can share it with your friends, like the video and subscribe the channel for more such updates. And after this if you find that there is a need of certain improvement in the video, you can provide the feedback in the comment section. I'll meet you in my next video. Till then, have a good day and thank you.